आत्मा को जब तक मोक्ष की प्राप्ति ना हो तब तक एक शरीर छोड़कर दूसरे शरीर में प्रवेश करती है। जो आत्मा के अस्तित्व को मानते हैं वह पूर्व भव में भी मानते हैं। पूर्व भव यानी पिछला जन्म। आत्मा के अस्तित्व को सिद्ध करने के लिए एक सच्ची घटना देखते हैं श्रीलंका की। नवंबर 1962 में नुकेगोड़ा के श्रीमान और श्रीमती जयसेना नामक परिवार के घर एक लड़का पैदा हुआ। 2 साल की उम्र से वह बच्चे ने कहना शुरू कर दिया कि तुम मेरी असली माँ नहीं हो, मेरी असली माँ फेनगोड़ा में रहती है। माँ को दुख होता लेकिन 1965 तक सीरियसली नहीं लिया। एक दिन पूरा परिवार कहीं जा रहा था। लगभग 25 मील दूर जाते ही सीट पर बच्चा खड़ा हो गया और चिल्लाने लगा, वहां वहां मेरी माँ रहती है। जब सबने यह देखा तो माँ ने इस सच्चाई की तह तक पहुंचने की ठानी। कुछ समय बाद उसी स्थान पर गए। पहुंचते ही बच्चा गाड़ी से उतरकर कहने लगा, मेरी माँ यहाँ रहती है, मेरी माँ यहीं रहती है। यह बच्चा श्रीमती सेन विरत्ने के घर की ओर भागा जा रहा था। तब उधर इस बात का पता चला कि 5 साल पहले यहाँ के आदमी का एक बच्चा खो गया था। शाम हो गई थी तो उधर से वह लौट आए। कुछ समय बाद फिर उधर गए और वो बच्चा श्रीमती सेन विरत्ने के पैरों में ऐसे गिर पड़ा जैसे कोई अपना हो। अब यहाँ तक हमें लगेगा कि कोई इत्तफाक है, लेकिन इस बच्चे ने अपने पूर्व भव की घटनाएं याद दिलाई। अपने भाई को पहचाना, अपना नाम बताया, चाचा चार्ली के बिजली के कारखाने की बात बताई, धान की खेती की तरफ इशारा किया। यह सब बातें सुनकर श्रीमती सेन विरत्ने हैरान रह गई। शुरू में उन्हें थोड़ा संदेह हुआ लेकिन फिर उन्होंने माना कि बच्चा वही है जो 1960 में खो गया था और वही बच्चे का जन्म फिर से दूसरे परिवार में हुआ है। यह सच्ची घटना सुनकर कई लोगों के कान खड़े हो गए होंगे, लेकिन जैन धर्म में इसे जाति स्मरण ज्ञान कहा गया है। जाति स्मरण ज्ञान यानी पूर्व भव का आभास होना, पूर्व भव का ज्ञान होना। यह तो एक घटना है, वर्तमान काल में ऐसी कई घटनाएं इंटरनेट में भरी पड़ी है, बुक्स में भरी पड़ी है, जिससे यह सिद्ध होता है कि आत्मा का अस्तित्व है। अब इन सबको देखते हुए किसी को आत्मा के अस्तित्व पर संदेह नहीं करना चाहिए। ऐसी ही रोचक कहानियां हम लाते रहेंगे, उसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना होगा। परमात्मा की आज्ञा के विरुद्ध कोई बात कही हो तो मैं छावी टुकड़ा। जय जिन शासन, जय नेमिनाथ, जय जिनेन्द्र।